बिस्मिल्लाह, अल्लाह के नाम से, विद द नेम ऑफ अल्लाह। बाबात, गुलाब की आमद और बातों के बजाय कामों से मोहब्बत को समझना। बातों के बजाय कामों से मोहब्बत को समझना। चैप्टर 8, द अराइवल ऑफ द रोज, द अराइवल ऑफ द रोज एंड लर्निंग टू लव बियॉन्ड वर्ड्स, एंड लर्निंग टू लव बियॉन्ड वर्ड्स। मुझे जल्दी उस फूल को ज़्यादा अच्छे से जानने का मौका मिला। आई सून लर्न टू नो दिस फ्लावर बेटर। छोटे शहजादे के सैयारे पर फूल हमेशा से बहुत सादा होते थे। ऑन द लिटिल प्रिंस प्लैनेट द फ्लावर्स हैड ऑलवेज बीन वेरी सिंपल। उनकी पत्तियों का सिर्फ एक ही घेरा होता था। दे हैड ओनली वन रिंग ऑफ पेटल्स। वो बिल्कुल जगह नहीं घेरते थे। दे टुक अप नो रूम एट ऑल। और वो किसी के लिए परेशानी नहीं बनते थे। दे वर अ ट्रबल टू नोबडी। एक सुबह वो घास में उगते थे और रात तक वो आराम से मुरझा जाते थे। One morning they would appear in the grass and by night they would have faded peacefully away. लेकिन एक दिन एक ऐसे बीज से जो खुदा जाने कहाँ से उड़कर आया था एक नया फूल उगाया। But one day from a seed blown from no one knew where, a new flower had come up. और छोटे शहजादे ने उस नन्हे पौधे की बहुत ध्यान से देखभाल की जो उसके सैयारे के बाकी पौधों जैसा बिल्कुल नहीं था। And the little prince had watched very closely over this small sprout, which was not like any other small sprouts on his planet. आप तो जानते हैं ये बाओबाब कोई नई किस्म भी हो सकता था। It might, you see, have been a new kind of baobab. इस पौधे ने जल्दी बढ़ना रोक दिया। इस झाड़ी ने जल्दी बढ़ना रोक दिया। The shrub soon stopped growing. और एक फूल निकालने की तैयारी करने लगा and began to get ready to produce a flower. एक बड़ी सी कली को पहली बार निकलते देखकर छोटे शहजादे को फौरन लगा कि इसमें कोई जादुई और खूबसूरत चीज बाहर आने वाली है। The little prince, who was present at the first appearance of a huge bud, felt at once that some sort of miraculous apparition must emerge from it. लेकिन वो फूल अपने हरे कमरे के अंदर अपनी खूबसूरती की तैयारियों को खत्म करने पर राजी नहीं था। But the flower was not satisfied to complete the preparations for beauty in the shelter of her green chamber. उसने अपने रंगों का इंतखाब बहुत ध्यान से किया। She chose her colors with the greatest care. उसने आहिस्ता आहिस्ता खुद को सजाया। She dressed herself slowly. उसने अपनी पत्तियों को एक एक करके ठीक किया। She adjusted her petals one by one. वो जंगली फूलों की तरह बिखरी हुई हालत में दुनिया के सामने नहीं आना चाहती थी। She did not wish to go out into the world all rumbled like the fields poppies. वो सिर्फ अपनी पूरी चमक दमक और खूबसूरती के साथ ही सामने आना चाहती थी। It was only in the full radiance of her beauty that she wished to appear. और हाँ, वो नखरे दिखाने वाली मखलूक थी। Oh yes, she was a coquettish creature. और उसका ये छुपा हुआ सिंगार कई दिनों तक चलता रहा एंड हर मिस्टीरियस एडोमेंट लास्टेड फॉर डेज एंड डेज। फिर एक सुबह ठीक सूरज निकलते ही वो अचानक सबके सामने आ गई। देन वन मॉर्निंग एग्जैक्टली इन सनराइज शी सडनली शोड हरसेल्फ। और इतनी बारीबीनी से मेहनत करने के बाद उसने जमाई ली और कहा एंड आफ्टर वर्किंग विद ऑल दिस painstaking precision she yawned and said, "Ah, मैं भी मुश्किल से ही जागी हूँ। मुझे माफ करना, मेरी पत्तियां अभी तक बिखरी हुई हैं। Ah, I'm scarcely awake. I beg that you will excuse me. My petals are still all disarranged." लेकिन छोटा शहजादा अपनी तारीफ ना रोक सका। ओह, तुम कितनी खूबसूरत हो। But the little prince could not restrain his admiration. Oh, how beautiful you are. क्या मैं नहीं हूँ? फूल ने प्यार से जवाब दिया। Am I not? The flower responded sweetly. और मैं तो बिल्कुल उस लम्हे पैदा हुई थी जब सूरज निकला था। एंड आई वॉज बॉर्न एट द सेम मोमेंट एज द सन। छोटा शहजादा आसानी से समझ गया कि वो कितनी आजिज या सादगी पसंद नहीं थी, लेकिन वो कितनी दिलकश और प्यारी थी। The little prince could guess easily enough that she was not any too modest, but how moving and exciting she was. मेरे ख्याल में ये नाश्ते का वक्त है, उसने एक लम्हे बाद कहा। अगर तुम मेहरबानी करके मेरी ज़रूरत का ख्याल रखो। I think it is time for breakfast, she added an instant later. If you would have the kindness to think of my needs. और छोटा शहजादा बिल्कुल शर्मिंदा होकर ताज़ा पानी का डब्बा ढूंढने चला गया। And the little prince, completely abashed, went to look for a sprinkling can of fresh water.
इस तरह उसने फूल की खिदमत की। सो ही टेंडेड द फ्लावर, और फिर उस फूल ने अपने गुरूर और नखरों से उसे परेशान करना शुरू कर दिया। सच तो ये है कि जिसको संभालना थोड़ा मुश्किल था। So too, she began very quickly to torment him with her vanity, which was, if the truth be known, a little difficult to deal with. मिसाल के तौर पर एक दिन जब वो अपने 4 कांटों के बारे में बात कर रही थी तो उसने छोटे शहजादे से कहा, शेरों को अपने नाखूनों के साथ आने दो। One day, for instance, when she was speaking of her 4 thorns, she said to the little prince, "Let the tigers come with their claws." मेरे सैयारे पर कोई शेर नहीं है, छोटे शहजादे ने टोका, और वैसे भी शेर घास फूस नहीं खाते। There are no tigers on my planet, the little prince objected. And anyway, tigers do not eat weeds. मैं कोई घास फूस नहीं हूँ, फूल ने प्यार से जवाब दिया। I'm not a weed, the flower replied sweetly. बढ़ाई कर मुझे माफ करना, प्लीज एक्सक्यूज मी। मैं शेरों से बिल्कुल नहीं डरती, वो बोलती चली गई, लेकिन मुझे ठंडी हवा के झोंकों से बहुत डर लगता है। I'm not at all afraid of tigers, she went on, but I have a horror of drafts. मेरा ख्याल है तुम्हारे पास मेरे लिए कोई पर्दा नहीं होगा। I suppose you wouldn't have a screen for me. ठंडी हवा से डर, ये तो एक पौधे के लिए बुरी किस्मत है। छोटे शहजादे ने सोचा और दिल में कहा, ये फूल बहुत उलझी हुई मखलूक है। A horror of drafts, that is bad luck for a plant, remarked the little prince and added to himself, this flower is a very complex creature. रात को मैं चाहती हूँ कि तुम मुझे शीशे के बर्तन में नीचे रखो। At night I want you to put me under a glass globe. जहाँ तुम रहते हो यहाँ बहुत सर्दी है। It is very cold where you live. जिस जगह से मैं आई हूँ वहाँ, in the place I came from. लेकिन उसने वहीं अपनी बात रोक दी, but she interrupted herself at that point. वो तो एक बीज की शक्ल में आई थी। She had come in the form of a seed. वो किसी दूसरी दुनिया के बारे में कुछ जान नहीं सकती थी। She could not have known anything of any other worlds. इसी तरह के एक झूठ पकड़े जाने के डर से शर्मिंदा होकर वो 2-3 बार खांसी ताकि छोटे शहजादे को गलत साबित कर सके। Embarrassed over having let herself be caught on the verge of such a naive untruth, she coughed 2 or 3 times in order to put the little prince in the wrong. वो पर्दा कहाँ है? The screen? मैं उसे ढूंढने ही जा रहा था जब तुमने उससे बात की। I was just going to look for it when you spoke to me. फिर उसने थोड़ा जानबूझकर और खांसा ताकि शहजादे को अपनी गलती का एहसास हो। Then she forced her cough a little more so that he should suffer from remorse just the same. चनाचे छोटे शहजादे को अपनी सच्ची मोहब्बत अच्छे इरादों के बावजूद जल्दी ही उस पर शक होने लगा। So the little prince, in spite of all the goodwill that was inseparable from his love, had soon come to doubt her. उसने ऐसी बेमानी बातों को अपने दिल पर ले लिया था और इस वजह से वो बहुत उदास हो गया था। He had taken seriously words which were without importance and it made him very unhappy. मुझे उसकी बातें नहीं सुननी चाहिए थी। उसने एक दिन मुझे अपना राज बताते हुए कहा, I ought not to have listened to her. He confided to me one day. किसी को भी फूलों की बातों पर ध्यान नहीं देना चाहिए। One never ought to listen to the flowers. इंसान को बस उन्हें देखना चाहिए, उनकी खुशबू सुननी चाहिए। One should simply look at them and breathe their fragrance. मेरे फूल ने मेरे पूरे सैयारे को खुशबू से भर दिया था। Mine perfumed all my planet. लेकिन मुझे उसकी खूबसूरती और अदाओं से खुश होना नहीं आया। But I did not know how to take pleasure in all her grace. नाखूनों और शेरों की इस कहानी ने मुझे परेशान किया, जबकि उससे मेरे दिल में सिर्फ उसके लिए नरमी और रहम आना चाहिए था। This tale of claws, which disturbed me so much, should only have filled my heart with tenderness and piety. और उसने अपने दिल की बातें जारी रखी। And he continued his confidences. सच तो ये है कि मुझे कुछ भी समझना नहीं आता। The fact is that I did not know how to understand anything. मुझे इसकी बातों की वजह इसके कामों से अंदाजा लगाना चाहिए था। I ought to have judged by deeds and not by words. वो मुझे अपनी खुशबू और चमक दे रही थी। She cast her fragrance and her radiance over me. मुझे उसे छोड़कर कभी नहीं भागना चाहिए था। I ought never to have run away from her. मुझे समझ जाना चाहिए था कि उसके उन झूठे नखरों और चालों के पीछे कितनी मोहब्बत छुपी थी। I ought to have guessed all the affection that lay behind her poor little stratagems. फूल कितने नादान और बदलने वाले होते हैं। Flowers are so inconsistent. लेकिन मैं उससे बहुत छोटा था और मुझे उससे मोहब्बत करना नहीं आता था। But I was too young to know. I was too young to know how to love her.
अब सबसे अहम लाइन और सबक में से द मोस्ट इम्पॉर्टेंट लाइन एंड रिफ्लेक्शन, मुझे उसकी बातों की बजाय उसके कामों से अंदाज़ा लगाना चाहिए था। आई ऑट हैव टू जज बाय डीड्स एंड नॉट बाय वर्ड्स। जो लोग हमसे मोहब्बत करते हैं वो कभी कभी अपनी कमज़ोरी छुपाते हैं और तवज्जो पाने के लिए नखरे या गुस्सा दिखाते हैं। हमें उनकी कड़वी बातों पर नाराज़ होने के बजाय उनके कामों में छुपी मोहब्बत और अच्छाई को देखना चाहिए। People who love us sometimes show proud or difficult behavior just to hide their weakness and seek attention. We should not get angry at their words, but look at the love and goodness in their actions. Ta-da! Khatam Shud, the end. Alhamdulillah.